तेरी बहन क्यों रो रहा है तेरा बेटा? पता नहीं बहन, सारी रात हो गई, एक पल भी नहीं सोया है, ना जाने क्या हो गया मेरे लाल को। ऐसा कर, इसके ऊपर थोड़ी सूखी मिर्ची उतार दे और चूल्हे में डाल दे, शायद इसे नजर लग गई होगी। अच्छा, मैं ऐसा ही करती हूँ। खिल जाए कभी वो उसको झूला झुलाए, उंगली पकड़ के चलना सिखाए, कपड़े सीसी के बेचारी, दो वक्त की रोटी खाए, पांच साल का हुआ जो बेटा, पढ़ने को स्कूल में जाए, खुद भूखी रह जाए बेचारी, बच्चे को वो रही खिलाए, जरा चोट लग जाए उसको, उसकी तड़पी जाए, गम के आंसू खुद पीती, पर बेटे पर वो खुशी लुटाए, कभी ना उछल होने देती, अनहोनी कोई हो ना जाए, कभी ना उछल होने देती। कभी दिल ना दुखाए, जो भी चीज वो मांगे बेटा, उसके लिए माँ लेकर आए, जो भी चीज वो मांगे बेटा। माँ, मुझे अच्छे अच्छे खिलौने दो ना, मैं खूब खेलूंगा। बेटे, मेरे पास अभी पैसे नहीं है, मैं तुझे कल खिलौने ला दूंगी। मेरे लाल, ला दो ना माँ, मैं अभी खेलूंगा। अच्छा तो रुक, मैं अभी तेरे लिए खिलौने लाती हूँ। बस अभी तू इससे ही खेल, मैं तेरे लिए अच्छे वाले खिलौने कल ला कर देती हूँ। ठीक है बेटा? ठीक है माँ। तैयार हो जाओ, स्कूल भी जाना है ना। ठीक, चलो आओ। नए वस्त्र उसको पहनाए, खुद गीले में सोती
चोट लगी होगी ना। बेटा तू इन बुरी संगति को छोड़ दे, अगर तुझे कुछ हो गया तो मैं तबाह हो जाऊंगी। बेटा ऐसा काम मत कर, बुरी संगति को छोड़ दे बेटा। तू अपनी नसीहत अपने पास रख, मेरे काम में टांग अड़ाई ना तो बहुत बुरा होगा। अब मुझे जाने दे, मेरा दिमाग मत खराब कर। नहीं बेटा नहीं, रुक तो सही, मैं जो कह रही हूँ। चल हट यहाँ से। मेरी बात मान ले बेटा, मत जा। हे भगवान, मैंने क्या गुनाह किया था जो मुझे ऐसा बेटा मिला? अब मैं क्या करूं, मैं कहां से इसको सुधारूं भगवान? ए माली, माली भाई जरा इधर तो आओ। क्या बात है भाई, बोलो। क्या तुम मेरी उस लड़की से बात करा सकते हो? ए लड़के, अगर खैर चाहते हो तो भाग जाओ यहाँ से, ये बहुत बड़े अमीर की बेटी है, बवाल हो जाएगा। यहाँ मजनू गिरी मत दिखा, अगर जान की सलामती चाहता है तो चला जाए यहाँ से। अंजाम चाहे जो भी हो, मैं तो इसका दीवाना बन बैठा हूँ, मैं इसे हर हाल में हासिल करके रहूंगा। लगता है अब तेरी शामत आ गई है, अब तू जाने तेरा काम जाने, क्या बोल रहा है, मैं तो चला। रात को नींद उसे ना आए, उसके ख्यालों में ही हर
है मेरी जाने तमन्ना, गुले गुलजार जाने बहार, मैं अब तुम्हारे बिन एक पल नहीं रह सकता। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? मैं तुम्हें अपनी दुल्हन बनाकर अपने घर ले जाना चाहता हूँ। अब मुझे ज्यादा बेकरार ना करो, बस हाँ कर दो मेरी जान, हाँ कर दो। शादी तो करना जरूर है, लेकिन तुम्हारे प्यार को परखना जरूर है। मेरी जान, आज चाहे जैसा इम्तिहान ले लो, बस कहना मेरा मान लो। समझूंगी तुझे तब मैं अपने प्यार के काबिल, जब निकाल लाएगा तू अपनी माँ का दिल। क्या हुआ? लड़का लड़की से फरमाए क्या औकात है मौके दिल।
यहाँ छोड़ के चला है लाल, बाकी अब ना सुने सदाए। पत्थर दिल ना करे मलाल, माँ के दिल को हाथ में लेके चले वो लंबी लंबी चाल, ठोकर खा के गिरा वो जालिम। छूट के माँ का दिल गिर जाए, चोट लगी तो नहीं है बेटा। माँ के दिल से सदा ये आए, हो जा खराब मेरे लाल तू। माँ की रूह रही फरमाए, हो जा खराब मेरे लाल तू। माँ के दिल को उठा के जालिम, महबूबा के घर पे आए, कदमों में फिर रखा दिल को। लड़की से जालिम फरमाए, अपना वादा मैंने निभाया। देख ले अब तो मेरी जान, अब तू अपना कॉल निभा दे। पूरा कर मेरा अरमान, देख के दिल फिर लड़की बोली। भाग यहाँ से जालिम ढीठ, अपनी माँ का जब न हुआ तू। मेरा तू क्या होगा मीत, तू शैतान है तू वहशी है। तूने लजाया माँ का दूध, लानत पड़े खुदा की तुझ पे। तुझ पे कहरी जाए टूट, तूने ममता तबाह कर दी। खुदा के घर क्या मुँह दिखलाए, तूने ममता तबाह कर दी। अरे ओ वहशी दरिंदे, ये तूने क्या किया? अगर तेरे जैसे बेटे इस दुनिया में पैदा हुए तो माँ कभी अपने बेटे को जन्म नहीं देगी। जिस माँ ने तुझे जन्म दिया, दूध पिलाया, तूने उसी का खून कर दिया। जा, चला जा यहाँ से। तू मेरे प्यार के काबिल तो क्या, तू तो मेरे नफरत के काबिल भी नहीं है। हे भगवान, ये मैंने क्या कर दिया? मैंने अपने हाथ से माँ का कत्ल कर दिया। इस भूल की सजा मुझे जरूर देना माँ। ये मैंने क्या कर दिया? मैंने अपनी माँ का खून कर दिया। मेरी माँ, मुझे माफ कर दे। तब हो जाए यहाँ से। मैं तुझसे नफरत करती हूँ, सिर्फ नफरत।
ताकि वो मरहम लगाए, तपे हमारा बदन तपन से, आंचल से ठंडक पहुंचाए, खुद तो गीले में सोती माँ, हमको सूखे में ही सुलाए, भूख लगे बच्चों को माँ के, आंचल में तब दूध भर आए, माँ जैसा हम दर्द नहीं है, माँ का मर्तबा कोई न पाए। ओ सितमगर, तू तो अपनी माँ के दूध का हक भी अदा करना भूल गया। जिसने तुझे जन्म दिया तूने उसी का ही खून कर डाला। अरे इसने तो अपनी माँ की कोख को ही कलंकित कर दिया। इसने अपनी माँ के दिल को ऐस का सामान समझ लिया। अरे तू तो वो शैतान है जिसने अपनी माँ की कोख को ही खा लिया। मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। अरे माफ कर दो, तुझे जिस माँ ने पैदा किया तूने उसी का कलेजा चीर दिया। कीड़े पड़ेंगे, अभी तूने देखा क्या है, अभी तो तेरे जिस्म में कीड़े पड़ेंगे। नालायक, तू तो अपनी माँ को खा गया। ले जाओ इंस्पेक्टर साहब, इसे कड़ी से कड़ी सजा दो। चल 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 चलो आओ। दर्शन करने
धर्मी कहलाए, करती थी वो माँ की वंदना। जगदम्बे का ध्यान लगाए, घर में कोई कमी नहीं थी, बस उसके ना थी संतान। जगह जगह वो मन्नत मांगे, पूरे हो न सके अरमान, हार गई जब चारों तरफ से, गई वो नारी वैष्णो धाम। माँ वैष्णो, तेरे दरबार में बड़ी उम्मीद लेकर आई हूँ। मेरे आंगन की बगिया को एक फूल देकर हरी भरी कर दो माँ। माँ तेरी जोत नित नित मैं अपने घर जलाऊंगी, मेरी पुकार को सुन लो माँ। दया करो, दया करो, दया करो, मुझ पे दया करो माँ। हमें एक बुढ़ापे का सहारा दे दो माँ, हमें एक बुढ़ापे का सहारा दे दो माँ। माँ हम दर दर की ठोकर खाकर हार चुके हैं माँ, हम आज तेरे दर पे आए हैं माँ, हमें आशा की एक किरण दे दो माँ। पढ़ना लिखना बहुत जरूरी है, और मैं तुझे पढ़ा लिखा कर एक नेक इंसान बनाऊंगी, और तेरे सिवा इस दुनिया में मेरा है ही कौन। जब तू पढ़ लिख के बड़ा इंसान बनेगा ना, मैं तेरे लिए खूबसूरत चांद से दुल्हन लेकर आऊंगी। हाँ, तू पढ़ने जाएगा ना बेटा? माँ, तू मेरे लिए चांद से दुल्हन लाओगी? हाँ बेटा। तो मैं जरूर जाऊंगा। अच्छा, ये हुई ना मेरे अच्छे बेटे की बात। चलो चल, तू भूखा होगा, मैं तुझे खाना खिलाती हूँ। चल चल, चलते हैं। लाड़ प्यार से उसको पाले, भूख प्यास का रखती ध्यान, धीरे धीरे फिर वो बेटा।
अरे जालिम दोस्त, तूने एक माँ का दिल दुखाया है। मैं तुझे बदवा देती हूँ, तू जिंदगी पर कभी खुश नहीं रहेगा। तू इसी तरह से दर दर की ठोकरें खाता भी रहेगा। तूने मुझे मेरे घर से निकाल दिया, तुझे कभी खुशी नहीं मिलेगी। चल, नहीं खुशी मिलेगी। अरे जा जा, तेरी बद्दुआ का असर हम पे नहीं होने वाला। बड़ी आई बद्दुआ वाली, तेरे जैसे बहुत देखे बद्दुआएं देने वाले। जा यहाँ से, जा यहाँ से, मुंह कहीं और काला कर, दबाओ यहाँ से, बद्दुआ देने चली है। जिसने अपनी माँ को धक्के मार के घर से बाहर निकाला था, अब भुगत, भगवान की सजा को भुगत। अरे भाई साहब, बात तो सुनो भाई साहब। मेरी माँ, मुझ पर रहम कर या मुझे इससे मुक्ति दिला दे माँ। अब ये दुख सहने जा रहा माँ, मुझ पर दया कर माँ। हे माँ, मेरी सहायता करो माँ, हमारा तुम्हारे सिवा कोई नहीं है माँ। हमारी मदद करो माँ, हमारी मदद करो, हमारे सारे कष्ट मिटा दो माँ, हमारी मदद करो। दया करो माँ।
पैसे दे मिलवाए चरण पकड़ के अपनी माँ से, माफी हम तो मांगने जाए चरण पकड़ के अपनी माँ से। हमें माँ के पास चलना है। कान खोल कर सुन लो, मैं तुम्हारी माँ के पास नहीं जाऊंगी। चाहे तुम उसके पैर पकड़ो, चाहे तुम उससे माफी मांगो, पर मैं उसके पास नहीं जाने वाली। पर एक बात तो बताओ, आज तुम्हें अपनी माँ की याद कैसे आ गई? लाजो, माता रानी सपने में आई थी। ये सब मेरी मेरी माँ की बद्दुआओं का असर है। माँ, माता रानी ने बोला, जब तक तू माँ से माफी नहीं मांगेगा तब तक तू रोग मुक्त नहीं होगा। चल लाजो, माँ के पास चल। तुम सच कह रहे हो? हाँ लाजो। सच में माँ ने ऐसा कहा? हाँ देवी माँ, सपने में आई थी लाजो। हमें माँ के पास चलना है। चलो। अब तो मुझे माफ कर दो माँ। अगर तू माफ नहीं करेगी तो कौन करेगा? मुझे माफ कर दो माँ। माफ कर दो, हमसे गलती हो गई माँ। माँ माफ कर दो माँ। माँ तो बच्चों के हर भूल को माफ कर देती है माँ, तुम भी माफ कर दो, वरना हमें नर्क में भी जगह नहीं मिलेगी माँ। हमें नर्क में भी जगह नहीं मिलेगी माँ। माँ मुझे अपनी भूल का एहसास है माँ। माँ मुझे माफ कर दो माँ। माँ मुझे माफ कर दो माँ। माँ मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। तुम चली जा यहाँ से, मेरी नजरों के सामने से दूर हो जा, जा चला जा यहाँ से। मेरे दिल में तेरे लिए कोई जगह नहीं है, मैं तेरी सूरत तक नहीं देखना चाहती। ऐसे औलाद होने से तो ना हो वो ठीक है, मैं ऐसे ठीक हूँ, तड़प तड़प के मरूं तुझे क्या, मुझे छोड़ दे अकेला। जा यहाँ से, चला जा, जाओ दोनों, चलो यहाँ से। नहीं, नहीं। जो तुम्हें देख के भी ना पिघली वो क्या पिघलेगी? मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि तुम्हारी माँ पत्थर दिल है, वो नहीं पिघल सकती। नहीं।
जाऊंगी तुम्हारी माँ के पास। बार बार जाकर अपना अपमान नहीं करवाना चाहती, पहले भी एक बार जाके पछता रही हूँ मैं। हे भगवान, बस एक बार मिला दे, मेरी अंतिम इच्छा पूरी कर दो भगवान, बस एक बार मेरी माँ से मिला दे माँ। नहीं कोई अनु